الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم صدق الله العظيم میرے محترم بھائی بزرگ اور دوستو ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے اسی مناسبت سے آپ حضرات کی خدمت میں کچھ باتیں عرض کر دیتا ہوں جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اس امت پر بڑا احسان ہے آپ علیہ السلام کے بہت سارے نام ہیں لیکن دو نام بہت مشہور ہیں ایک نام ہے احمد اور دوسرا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کے اترنے سے پہلے اور انبیاء علیہم السلام جب دنیا میں تشریف لائے تو جیسے نبی علیہ السلام کو ایک کتاب عطا کی گئی قرآن حکیم قرآن مجید عطا کیا گیا اسے اور انبیاء علیہ السلام کو کتاب صحیفے عطا کیے گئے آپ علیہ السلام کا جو نام ہے احمد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو قرآن نے نقل فرمایا قرآن کریم نے کہا وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا اے بنی اسرائیل میں اس رسول کی تصدیق کرنے والا ہوں جو میرے بعد آنے والا ہے اِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہاری طرف بھیجا گئے پیغمبر ہوں مصدقا لما بین یدی من التوراۃ اور تورات میں جو کچھ بیان کیا گیا ہے اس سب باتوں کی تصدیق کرنے والا ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمہ احمد اور میں اس رسول کی تصدیق ہوگی بشارت دینے والا ہوں جو میرے بعد آنے والا ہے جس کا نام احمد ہوگا احمد کے معنی ہو گیا ہے سب سے زیادہ تعریف کرنے والا اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرنے والا اللہ تعالیٰ کی تقدیس بیان کرنے والا اللہ تعالیٰ کی ثنا بیان کرنے والا باقی بیان کرنے والا دنیا کے اندر جتنے رسول اور نبی آئے سب نے اللہ تعالیٰ کی باقی بیان کی اللہ تعالیٰ کی ثنا بیان کی اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کی بہت ساری مخلوقات ہیں تمام مخلوقات اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرتی اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتی فرشتے ہیں بہت سارے فرشتے اللہ تعالیٰ کی تحمید میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح میں اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرنے میں ہر وقت مشغول رہتے لیکن ان سب میں سب سے زیادہ تعریف کرنے والی ذات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے فرشتوں کا حال کیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج پر بلایا گیا آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب میں گیا میں نے آسمان کے چپے چپے میں دیکھا ایک ایک کونے میں دیکھا کوئی فرشتہ رکوع میں ہے کوئی فرشتہ سجدے میں ہے کوئی اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہے کوئی اللہ کی تقدیس بیان کر رہا ہے تمام فرشتے عبادت میں مشغول لیکن پھر بھی سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرنے والے نبی علیہ السلام کے ساتھ ہے اندازہ لگائیے اسی لیے آپ کو احمد کہا جاتا ہے سب سے زیادہ تعریف کرنے والا کسی کو یہ سوال ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مختصر تھی 63 سال کی زندگی اور آپ علیہ السلام سے پہلے جتنے انبیاء ہیں بہت سارے نبیوں کی عمر کئی کئی سال ہوا کرتی حضرت نوح علیہ السلام کی عمر بیان کی گئی 950 سال بلکہ اس سے بھی زیادہ 950 سال
भी नबी और रसूल आए, इनकी उम्र बहुत लंबी हुआ करती, फिर भी मुताले से मालूम होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम रसूल हो गए, तमाम नबी हो गए, सबसे ज्यादा अंग बयान करने वाले थे, बाकी बयान करने वाले। इसकी वजह यह लिखी है कि नबी अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक चाहे 63 साल हो, लेकिन आप अलैहिस्सलाम अपनी ज़बानी मुबारक से अल्लाह ताला की तरफ से आपको जवाबुल करीम अता किया गया था, यानी आपके अल्फाज मुख्तसर हुआ करते थे लेकिन कई चीजों को घेरने वाले हुआ करते थे, आपके अल्फाज में से जानी है थी, आपने थोड़े अल्फाज बयान किए लेकिन दफ्तर के दफ्तर भरते चले जाएंगे। इसी वजह से एक मुकाबले जब बयान करने बैठता है, एक हदीस से बात पढ़ता है घंटे के घंटे, एक मरतबा नबी अलैहिस्सलाम फजर की नमाज पढ़ने के लिए नहीं गए, आप अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मुतहरा जुबैरिया रज़ी अल्लाहु अन्हा मुसल्ले पर बैठी हुई थी, तस्बीह वगैरह पढ़ने में मशगूल थी, जुलेरिया क्या तुम उसी हालत पर हो जिस हालत पर मैं तुमसे जुदा हुआ था, तुमको छोड़कर गया था, इसी हालत पर हो, यानी जिस तरह तुम पहले इबादत में सुबह से मशगूल थी अभी तक इसी तरह बैठी हुई हो। जुबैर ने अल्लाह का नाम फरमाया, हां अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी तरह इबादत में मशगूल हो तस्बीह वगैरह पढ़ ली, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जुबैर तुझसे अलहिदा होने के बाद मैंने चार कलीमे तीन मरतबा पढ़े हैं, चार कलीमे करीमे तीन मरतबा पढ़े हैं, लेकिन ये करीमे इतने वजनी है कि मेरे इन चार कलीमात को एक तरफ रखा जाए और तेरे सुबह से लेकर अभी तक पढ़े हुए कलीमात को एक तरफ रखा जाए तो मेरे कलीमात का वजन बढ़ जाएगा, लेकिन मैंने सिर्फ तीन मरतबा पढ़े चार कलीमात पढ़े, और से वो तीन कलीमे चार कलीमा सुभान अल्लाह व बिहमदिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिलाद कलीमात। देखो आप अलैहिस्सलाम ने चार जुमले कहे, चार कलिमात कहे, तीन मरतबा पढ़े, लेकिन आप अलैहिस्सलाम की जबान से अल्लाह ताला की ऐसी तस्बीह और ऐसी तहमीद, ऐसा हम्द और ऐसी तारीफ बयान हुई, आप अलैहिस्सलाम से जुबैरिया रज़ी अल्लाह तआला से फरमा रहे कि ए जुबैरिया तूने सुबह से लेकर अब तक यानी चाश्त तक जो कलिमात जो तस्बीह पढ़ी है, चाहे बहुत सारे कलिमात तूने पढ़े, बहुत सारी तस्बीहात तूने बयान की, लेकिन मेरे पढ़े हुए कलिमात सिर्फ और सिर्फ मैंने तीन मरतबा पढ़े हैं लेकिन वजन के एतबार से बड़े हुए। आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जवाब में करीम अता फरमाया था, यानी आप अलैहिस्सलाम ने मुख्तसर जिंदगी में अपनी जबान मुबारक से अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे कलिमात अदा किए कि इसका वजन बहुत बड़ा हुआ है, आपकी उम्र मुख्तसर 63 साल है जिंदगी, लेकिन आप अलैहिस्सलाम की जबान से ऐसे कलिमात निकाले, इसलिए आपको अहमद सबसे ज्यादा तारीफ करने वाला, अल्लाह ताला की पाकी बयान करने वाला, अल्लाह ताला की तारीफ करने वाला। तो आप अलैहिस्सलाम का एक लकब, एक नाम अहमद है और आप अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम मोहम्मद है। मोहम्मद के माना होते हैं वो शख्स जिसकी सबसे ज्यादा तारीफ बयान की गई इस जमीन पर, अल्लाह ताला के बाद सारी कायनात में जिसकी सबसे ज्यादा तारीफ बयान की जाएगी और बयान की गई है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, जहां ला इलाहा इल्लल्लाह कहा जाएगा साथ में मुहम्मद रसूलुल्लाह भी पढ़ा जाएगा, जहां अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह कहा जाएगा व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह भी कहा जाएगा, जहां अल्लाह की तारीफ मुहम्मद रसूलुल्लाह की तारीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद के माना ही जिसकी सबसे ज्यादा तारीफ बयान की है, हम तो बयान की मोहम्मद का नाम इतना प्यारा है, इतना प्यारा नाम,
मोहम्मद के नाम में अल्लाह ताला ने दो मीम रखी है, दो मीम रखी, मोहम्मद मीम और फिर मोहम्मद पड़ेगा मोहम्मद। जब जब भी बंदा मोहम्मद का नाम लेगा तो दो मरतबा होठ एक दूसरे के साथ मिलेंगे, दोनों होठों को मिलाए बगैर मोहम्मद का नाम पता हो ही नहीं सकता है। मोहम्मद नाम लेगा तो दोनों एक दूसरे के साथ मिलेंगे, वरना मोहम्मद का नाम अदा करने के लिए दोनों होठ को एक दूसरे के छूना यानी दोनों होठ एक दूसरे को बोसा जब तक नहीं देंगे तब तक मोहम्मद का नाम अदा भी नहीं हो सकता है। कितना प्यारा अल्लाह ताला ने नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सारे औसाफ से नवाजा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं अल अव्वलु लिवाय हमद यौम अल कियामा वला फतरा, कयामत के दिन हमद का झंडा मैं उठाने वाला होगा, इसमें कोई फुर्कत की बात नहीं, अल्लाह ताला की फजल से मैं उठाने वाला हूं। एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे अन अव्वलु शाफिईन व अव्वलु मुशफ्फईन यौम अल कियामा वला फतरा, तो कयामत के दिन सबसे पहले सिफारिश करने वाला मैं होगा और वो आदमी जिसकी सिफारिश सबसे पहले कबूल की जाएगी वो भी नहीं होगा, ऐसे कोई फर्क की बात नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करवाएंगे और अल्लाह ताला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश को कबूल करवाएंगे। एक और हदीस में फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे कल कयामत के दिन जन्नत के दरवाजों को सबसे पहले खिड़कीदार वाला मैं होगा, मैं जन्नत के दरवाजों को खिड़कीदाऊंगा, फयत तखुल्लाही और अल्लाह जन्नत के दरवाजों को मेरी वजह से खोलेगा, मेरी वजह से खोलेगा। जब नबी की इतनी फजीलत है तो जो उम्मत, एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल जन्नत उर्रिमत अलल अंबिया कुल्लिहिम, अल्लाह ने जन्नत को तमाम अंबिया पर आराम कर दिया है, हर तारुफ रहा यहां तक कि मैं सबसे पहले जन्नत में दाखिल ना हो जाऊं, जब तक मैं दाखिल नहीं होगा कोई नहीं दाखिल हो सकता है। और आगे फरमाया वहुल्लिमत अलल उमम, और जन्नत को तमाम उम्मतों पर आराम कर दिया गया है, जब तक कि मेरी उम्मत जन्नत में दाखिल नहीं होगी तब तक मैं और उम्मत दाखिल नहीं होगी। नबी अलैहिस्सलाम सबसे पहले दाखिल होंगे और उम्मतों में सबसे पहले नबी अलैहिस्सलाम की उम्मत जन्नत में दाखिल होगी। तो आप एक नाम मोहम्मद है, दूसरा नाम मोहम्मद है, आप अलैहिस्सलाम कामिलुल खल्क और कामिलुल खुलुक है, क्या होता आप अलैहिस्सलाम की बनावट की अल्लाह ताला ने ऐसी की बिल्कुल कामिल बिल्कुल मुकम्मल, आपका नाक भी कामिल, आपका मुंह भी कामिल, आपके बाल भी कामिल, आपके कान भी कामिल, आजा कहने वाले से बिल्कुल मुकम्मल थे। इसीलिए मशहूर सहाबी हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं वज़न अमीन का लम तलकत सुआई वाक्सन अमीन का लम तरीद निसाओ फुलित तमुवन्ना अमीन कुल्ली आईबी गांजा का मलु फुलित तकमा नशाओ वजह नबी कलम करी दी निसा और अपने बच्चे तो बहुत चले दुनिया के अंदर लेकिन आज से ज्यादा खूबसूरत बच्चा दुनिया के अंदर पैदा ही नहीं किया है, आज से ज्यादा खूबसूरत बच्चा कोई और के पैदा ही नहीं है। वसन नबी कलम तलब तो आई नहीं और आज से ज्यादा खूबसूरत बच्चा मैं किसी आम मेरी आंख ने कभी देखा ही नहीं, और आपको ऐसा पैदा किया गया आप ऐसे बिल्कुल पाक थे, आप बिल्कुल ऐसे पाक हर ऐसे पाक बहुत लगा बिल्कुल ले आए और आपको ऐसा पैदा किया गया कमा दशा जैसा आप चाहते थे, यानी ऐसा मालूम होता है भैया आप बोलते गए और आप आने की सलाह सलाह आपको पैदा किया गया आपकी शहर के उतर जिले आने की सलाह को सलाह अल्लाह ताला के मुकर्रर फरिश्तों में से फरिश्ते फरमाते हैं मैं बहुत सारे मखलूकात को देखा बहुत सारे नबियों को देखा अल्लाह तआला अलैहि सलातो व सलाम को हजरत ईसा अलैहि सलातो व सलाम को हजरत मूसा अलैहि सलातो व सलाम को हजरत इब्राहिम अलैहि सलातो व सलाम को हजरत इस्माइल अलैहि सलातो व सलाम को हजरत इसहाक अलैहि सलातो व सलाम को बहुत सारे नबियों रसूलों को देखा।
लेकिन जिब्रील अलैहिस्सलाम फरमाते قلبت مشارق الارض ومغاربها, मैंने जमीन के मशरिक और मगरिब का दौरा किया, दुनिया के कोने कोने में घूम कर फिर देख लिया मैंने, فلم تجد رجلا افضل من محمد صلى الله عليه وسلم, लेकिन मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर आदमी को कभी भी नहीं पाया। जिब्रील अलैहिस्सलाम फरमाए वहां नबियों के पास गया हूं, रसूलों के पास गया हूं, लेकिन आपसे बेहतर आदमी ने कभी नहीं पाया, कभी दिखाई नहीं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बनावट की कहानी, बहुत सारे नबियों को बहुत सारे मौजजे बहुत सारे औसाफ दिए गए, लेकिन तमाम तभी तमाम औसाफ का नबी अलैहिस्सलाम को गुलदस्ता बना दिया गया था, तमाम के तमाम औसाफ आप अलैहिस्सलाम ने जमा कर दिए गए। इसलिए शायर ने कहा है, उसने यूसुफ दमे ईसा एरे बैजादारी, उसने यूसुफ दमे ईसा एरे बैजादारी, आज ही होगा हमारा रंग कुदनादार। उसने कहते बस यूसुफ अलैहिस्सलाम मशहूर, यूसुफ अलैहिस्सलाम का उसने एक तरफ, ईसा मूसा अलैहिस्सलाम की करामत एक तरफ, दाऊद अलैहिस्सलाम का लग्न आप दाऊद अलैहिस्सलाम की आवाज की दो सुनती एक तरफ, सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाह एक तरफ, सब एक तरफ। आज ये गुलबा हमारा रंग कुदन आदारी, जितने औसाफ और नबियों रसूलों ने अल्लाह ताला ने अता किए थे, तमाम के तमाम औसाफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमा कर दिए। सिखा गया आप कामिल उत्पाद करते हैं, बनावट के एतबार से बिल्कुल कामिल, और अखलाक के एतबार से भी आप सबसे कामिल थे। तमाम अखलाक आप अलैहिस्सलाम ने बयान किए गए, आप अलैहिस्सलाम ने बोल दिए गए। इसलिए कुरान ने कहा वही नजर आया तो कि नाउदी, आपको बहुत बड़े अखलाक से नवाजा गया, बड़े अखलाक पढ़ते जितने अखलाक हो सकते, यही तो वजह है वो लोग जिन पर हुकूमत करने के लिए कोई तैयार नहीं था, जिनसे लोग नफरत किया करते थे, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम के बाद वो लोग हुकूमत करने वाले बन गए। अबू बकर को सिद्दीक बनाने वाला कौन है, उमर को फारूक बनाने वाला कौन है, उस्मान को सुलेमान बनाने वाला कौन है, हजरत अली रजी अल्लाह तआला को हजरत अली रजी अल्लाह तआला को असदुल्लाह बनाने वाला कौन है, अल्लाह का शेर कौन है। नबी अलैहिस्सलाम की तवज्जो पड़ी, आपकी नजर इनायत उन पर पड़ी और उनकी जिंदगी बदल गई। इसीलिए उमर रजी अल्लाह तआला फरमाया करते थे अल्लाह ताला ने हमें इस्लाम के जरिए इज्जत अता की, नबी अलैहिस्सलाम के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद और चीजों के अंदर इज्जत को बर्दाश्त करेंगे अज़ल्लल्लाह अल्लाह ने जरिए कर दिया, और किसी चीज में इज्जत हो ही नहीं सकती। जब आप अलैहिस्सलाम को कामिल बनाया गया है, हर एतबार से कामिल है, तो हमारे नमूना भी नबी अलैहिस्सलाम की जात है, और कोई आइडिया हो ही नहीं सकता है। आज मोहम्मद नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के दावेदार तो बहुत होंगे, लेकिन सही तौर पर हर आदमी गौर करे, अगर मुझे नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत है, नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का तकाजा ये है, आप अलैहिस्सलाम की एक एक अदा से भी मोहब्बत हो जाए। हदीस में बयान किया गया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैही मिन वालिदिही व वलदिही व नास अजमईन। आदमी कहता है ना मैं कामिल ईमान वाला हूं, कामिल मोमिन हूं, नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे तुमने से कोई आदमी कामिल ईमान वाला हो ही नहीं सकता है, यहां तक कि उसके दिल के अंदर मेरी मोहब्बत उसके बेटों से, उसके वारिस से, उसके औलाद से, तमाम लोगों से ज्यादा मोहब्बत दे दी, मेरी मोहब्बत उसके दिल में बस न जाए। हम गौर करें हमें नबी अलैहिस्सलाम से कितनी मोहब्बत है, सहाबा किराम रजी अल्लाह तआला अजमईन को नबी अलैहिस्सलाम से कैसी मोहब्बत थी। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला के बेटे थे जिनका नाम अब्दुल रहमान, हजरत अब्दुल रहमान और बाद में इस्लाम लाए, जब इस्लाम ले आए तो अपने वाले अबू बकर रजी अल्लाह तआला से कहने लगे अब्बा जान एक गजबे के अंदर एक जंग के अंदर आपके सामने आ गए थे, लेकिन मैंने दिल में सोचा कि मेरे अब्बा है मेरे वालिद है, इसलिए मैंने आप पर वार नहीं किया, आप पर हमला नहीं किया,
कौन कह रहे? अब्दुल रहमान कह रहे, इस्लाम नहीं है, इस्लाम लाने के बाद कह रहे। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने क्या जवाब दिया? हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि अगर तू मेरी नजर के सामने आ जाता तो मेरे गर्दन उड़ा दे। तो बाप बेटे से कह रहा है, किसी मोहब्बत नबी अलैहि सलाम से, किसी मोहब्बत शरीयत से, किसी मोहब्बत इस्लाम से। मुनाफिकों का सरदार था अब्दुल्लाह बिन उबै बिन सलूल, मुसलमानों के साथ ही जितने मुनाफिक हुआ करते थे मुसलमानों के साथ ही मिलजुल कर रहा करते थे, लेकिन दिल के एतबार से इस्लाम के मुनकिर थे, जाहिर तौर पर इस्लाम अपनाने वाले थे। जब एक गजवे से, जिहाद से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम लौट रहे थे तो रईस उल मुनाफिकीन अब्दुल्लाह बिन उबै बिन सलूल ने कहा कि जितने इज्जतदार लोग थे, हम सब लोग इज्जतदार, वो जलील लोगों को यानी नाऊज बिल्लाह नबी अलैहि सलाम उनके मानने वालों को निकाल देंगे। नहीं रजाना इल मदीना थी नहीं उखरीजन न आरज हुई न अदन। अब्दुल्लाह बिन उबै बिन सलूल ने कहा कि हम इज्जतदार जब मदीना वापस जाएंगे तो हम इज्जतदार लोग जलील लोगों को, हम भी जो जलील और कमतर है यानी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके मानने वालों को मदीना से निकाल देंगे। अब्दुल्लाह बिन उबै बिन सलूल का एक बेटा था जो मुसलमान हो चुका था, जिनका नाम भी अब्दुल्लाह था, माँ का नाम भी अब्दुल्लाह, बेटे का नाम भी अब्दुल्लाह। बेटे को पता चला कि मेरे बाप ने ऐसा कहा है, नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और हाजिर होकर अर्ज किया है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप इजाजत दें तो मैं अपने बाप की गर्दन उड़ा दूंगा। वो कैसी मौत है, आप इजाजत दे दो मैं अपने बाप की गर्दन उड़ा दूं। नबी अलैहि सलाम ने मना किया, लेकिन फिर भी अब्दुल्लाह रजी अल्लाह अन्हु जब उनके वाले भाई अब्दुल्लाह बिन उबै बिन सलूल मदीना में काफी हो रहा था, वहां पहुंच गए और कहा मैं उस वक्त तक आपको मदीने में दाखिल नहीं हूं पहुंचे दूंगा जब तक कि आप अपनी जबान से ये ना कहे कि मैं सबसे ज्यादा रुस्वा हूं, मैं सबसे ज्यादा जलील हूं, मैं सबसे ज्यादा रुस्वा हूं और नबी अलैहि सलातो वसलाम सबसे ज्यादा इज्जत वाले, सबसे ज्यादा आज है। जब तक आप नहीं कहेंगे आपको मदीना में दाखिल नहीं हो जाएंगे। अब्दुल्लाह बिन उबै बिन सलूल को कहना पड़ा, अपनी जबान से कहा कि हाँ मैं सबसे ज्यादा जलील हूँ, मैं सबसे ज्यादा रुस्वा हूँ, सबसे ज्यादा कमतर हूँ और नबी अलैहि सलातो वसलाम सबसे ज्यादा इज्जत वाले। जब उसने ये कहा उसके बाद उसको मदीना में दाखिल होने दिया। देखो बेटे के दिल में जब ईमान नासिब हो गया, बेटे के दिल में नबी अलैहि सलाम की मोहब्बत बैठ गई, उसके बाद अपने बाप को कुर्बान करना आसान, अपने बेटे को कुर्बान करना आसान। एक मुसलमान की शान यह है जहां वो अपनी जबान से मोहब्बत के रसूल होने की गवाही देता है, अपने दिल को भी कंट्रोल लिया करे कि मेरे दिल में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है। तो बेटे जिस नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को अपनाए और मोहम्मद नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को अपनाने के लिए नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक तरीके को, आपकी एक एक सुन्नत को अपनी जिंदगी के अंदर बसाए, इस पर अमल करेंगे। साथ में दूसरी बात, वक्तन फवक्तन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर सुरूर रखूं एहतमाम करें। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत की अलामत यह भी है, हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिक्र है को अलग कर देते हैं, पूरा दुरूद शरीफ कर सके पूरा दुरूद शरीफ, और खुसूसी तौर पर तो जुमा के लिए ज्यादा से ज्यादा दुरूद का एहतमाम करें। देखो तमाम दीनों का सरदार जुमा का दिन है, और तमाम नबियों के सरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। तो जो सरदार दीन है उसमें सरदार नबी का सबसे ज्यादा जिक्र है। अल्लाह ताला शानों से दुआ है, अल्लाह ताला जो बात की दुआ है सबको इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाफिर नाम।